लोग गाइस, क्या आप लोग जानते हैं डीजल इंजन का आविष्कार रडॉल्फ डीजल ने किया था। उन्होंने 1913 ईस्वी में आत्महत्या कर दी थी। उनकी आत्महत्या का कारण यह था कि वे सोचते थे उन्होंने जो डीजल इंजन का निर्माण किया है वो बेकार है, किसी काम का नहीं है। गाइस, 2018 की रिपोर्ट के मुताबिक 60% व्हीकल्स में डीजल इंजन लगा है। इसलिए कहते हैं जल्दी हार नहीं माननी चाहिए। किस्मत का पहिया कब पलट जाए किसी को नहीं पता। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।